मध्य प्रदेश सरकार ने 3 कप सिरप जिसे बैन कर दिया है और मध्य प्रदेश में जो है 3 कप सिरप सेल नहीं होंगे जिनके ब्रांड बताऊंगा वीडियो के अंत में। सबसे पहले समझते हैं मामला आखिर को। जैसा कि सभी को पता है कि छिंदवाड़ा में जो कप सिरप के कारण 9 बच्चों की मौत हुई थी, वह संख्या बढ़ करके अब जो है पूरे मध्य प्रदेश में करके 14 हो चुके हैं जिनका किडनी फेल होने की वजह से मौत हुई थी। और उनका वजह यह बताया जा रहा है कि उन्होंने जो है कप सिरप का इस्तेमाल किया गया था, इसके कारण उनकी किडनी फेल हुई थी और उनका जो है डेथ हो गया था। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बताऊं कि यहाँ पर आखिर कप सिरप में ऐसा क्या था जिसकी वजह से जो है किडनी फेल यानी लोगों का तबीयत खराब होने लगा और उनका जो है डेथ भी होने लगा। तो यहाँ पर इसका मेन वजह ये बताया जा रहा है कि जो फार्मुलेशन यानी कि जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है जो ये सिरप को बनाती है, इनमें जो है बनाने की सब्सटेंस मिलाया जाता है जिसका नाम डाईइथाइल ग्लाइकोल है। यहाँ पर जो कोल्ड ड्रिप सिरप था जो कि खांसी के इलाज में इस्तेमाल किया जाता था, तो उसमें जो है चेक किया गया जब सैंपल लेकर के, तो 46 से 48% डाईइथाइल ग्लाइकोल की मात्रा आया। मैं बताऊं क्या होता है, तो यह एक सब्सटेंस होता है जिसकी वजह से यह गाढ़ा और मीठा बनाने में काम करता है सिरप को, जिससे बच्चे आसानी से इसको जो है निकल लेते हैं और उनको जो है पीने में कोई समस्या नहीं होती है। जबकि यहाँ पर गवर्नमेंट जो है इसे परमिसेबल यानी कि इसकी अनुमति देती है कि 0.1% से ज्यादा किसी भी सिरप में नहीं होना चाहिए। वहीं पर ये जो 3 सिरप है इनमें जो है अलग अलग मात्रा पाया गया है। सबसे ज्यादा मात्रा जो है कोल्ड ड्रिप के सिरप में पाया गया है। इसके अलावा मैं दो सिरप का नाम बताऊं जो कि बैन हो चुके हैं अपने मध्य प्रदेश से, जिसमें से पहला नाम यहाँ पर आता है वो है रिलाइफ। अगर आप जो है एक और सिरप है जिसका नाम यहाँ रेसिपी फ्रेश टीआर के नाम से मिल जाता था, जो कि स्मार्ट लेबोरेटरी के द्वारा बनाया गया था। इसमें भी जो है डाईएथाइल ग्लाइकोल की मात्रा पाया गया है जो कि कहीं न कहीं स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, जिसकी वजह से इसे भी मध्य प्रदेश में इसके भी सेलिंग पर पूरे तरीके से बैन लगा गया है।